Someone gives a mirror. जैसे हमने बारबल टोन ले लिया, आप यही ले सकते हो, कंटिन्यू कोई भी टोन ले लो, दो तरह की, बारबल और कंटिन्यूस। ये हो गया एयर कंडक्शन, जो हेडफोन से साउंड जाएगा। ये हो गया बोन कंडक्शन, तो हम बोन कंडक्शन नहीं ले रहे, एयर कंडक्शन से दे रहे हैं साउंड, तो वो हेडफोन में जाएगी। हमारा ये लेफ़्ट हो गया, ये राइट हो गया, ये लेफ़्ट है, ठीक है। हमें लग रहा है ये 15-20 पे सुन रहे होंगे, तो मैंने इनको 50 से दिया। इन्होंने रिस्पॉन्स किया, ये देखो ब्लिंक किया। यहाँ देखो, वहाँ मत देखो, यहाँ ब्लिंक करेगी, रिस्पॉन्स लिखा है। ये जैसे वो दबाएंगे वो ऐसे यहाँ पे ब्लिंक करेगी। ये रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है तो 5 dB बढ़ा दी, 15 आ रहा है। ये क्या आ रहा है? 15 तक इनका रिस्पॉन्स सर इसको आवाज़ कैसे डिटेक्ट करते हैं? ऐसे ठीक है। ये है 15 लेफ्ट ईयर किलोहर्ट्ज़ पे। ठीक है, तीन आ रहे हैं, ऐसे ऐसे करते हैं। 10-10 dB कम करना, 5-5, यही लिखना होगा। अगर आपके लिखने को आ जाए तो ऐसे ही। टेस्ट करने का तरीका क्या होता है, फ्रीक्वेंसी इंटेंसिटी के बीच में हियरिंग टेस्ट करते हैं, हियरिंग थ्रेशोल्ड